पैरेट दिखाऊंगा। ये देखिए गाइस, मैं थोड़े से पैरेट है, 6 पैरेट है मेरे पास। देखिए आपने देखे पैरेट देखे, देखिए ये रे मैंने आपको दिखाए थे। और गाइस आज मैं अपने नानू का वेट कर रहा हूँ। सुबह से 11 क्लॉक से मैं वेट कर रहा हूँ। अभी 11:45 हो गए। वो 11:45 बोलो।